घूर रहा था, मतलब नाक से आवाज निकाल रहा था ऐसे। तो लेपर्ड को लगा कि मेरे जैसा कौन, और इसलिए उसने 7 आदमी में से बीच के आदमी जो ये आवाज निकाला था उस पर उसके भी नाक पर हमले। बीते हफ्तों से तेंदुए की दहशत देश के अलग अलग इलाकों में लगातार देखने को मिल रही है। न सिर्फ उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ बल्कि मध्य प्रदेश के भोपाल में भी तेंदुए ने अपनी दहशत फैला रखी है। तेंदुए के डर से लोग अपने घरों से निकलने में हिचकिचा रहे हैं। लोगों में दहशत का माहौल है। इसी बीच मध्य प्रदेश के वन मंत्री विजय शाह ने कुछ ऐसा बयान दे डाला जिसे सुनकर लोगों का गुस्सा भड़क रहा है। जी हाँ, वन मंत्री विजय शाह ने दावा किया है कि मजदूर के खर्राटों से तेंदुए को गुस्सा आ गया था, इसीलिए उसने मजदूर पर हमला कर दिया। वन मंत्री का ये बयान सोशल मीडिया पर वायरल भी हो गया है। मध्य प्रदेश के पर्यटन स्थल पचमंडी के पास स्थित नीलघाम बफर जोन में पुलिया निर्माण के लिए आए मजदूरों पर बुधवार देर रात एक तेंदुए ने हमला कर दिया। तेंदुआ मजदूरों के तंबू में घुसा और एक युवक को खींचकर ले जाने लगा। चीख सुनने के बाद युवक का जीजा नींद से जागा और तेंदुए को हाथ और मुक्के से मारा। घबराकर तेंदुए ने जबड़े से युवक को छोड़ा और जंगल की ओर भाग गया। अचानक हुए घटनाक्रम से स्थानीय लोगों में दहशत फैल गई। बताया जा रहा है कि 2 दिनों से 5 मजदूर पुलिया बनाने का काम कर रहे थे। इसी के बाद तेंदुए ने उन पर हमला कर दिया। घायल युवक की नाक और चेहरे पर गंभीर चोट आई है। इसी मामले में जब पत्रकारों ने वन मंत्री से सवाल पूछा तो विजय शाह ने कहा कि इंसानों के खर्राटों से तेंदुआ और चीता जैसे जानवरों को रात में गुस्सा आ जाता है, इसीलिए उसने हमला कर दिया होगा। घूर रहा था, मतलब नाक से आवाज निकाल रहा था ऐसे। तो लेपर्ड को लगा कि मेरे जैसा कौन, और इसलिए उसने 7 आदमी में से बीच के आदमी जो ये आवाज निकाला था उस पर उसके भी नाक पर हमले। इतने गंभीर मुद्दे पर वन मंत्री विजय शाह का रवैया देख लोगों में खासा गुस्सा है। मंत्री इस भड़काऊ बात को कहते हुए हंसते नजर आए। उनके इस बयान से लोगों के जहन में सवाल पैदा हो गए हैं कि क्या उनके लिए और वन विभाग के लिए मजदूरों की जान की कोई कीमत नहीं है।